अभी तो वीडियो हम दो या 3 दिन तो नहीं बना पाएंगे क्योंकि हम माइक ऑर्डर किए हैं, लेकिन अभी आया नहीं है। उसका डिलीवर होने में 2 या 3 दिन लगेगा, इसलिए भाइयों वीडियो नहीं बनाने के कारण सॉरी। हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम भाइयों। चलिए हम तो ये आज मेरा सेकंड वीडियो। इस वीडियो में जैसे कि हम पहले बताए हुए थे कि हम टेक वीडियो बनाने वाले हैं, यूट्यूब के बारे में बताने वाले हैं, लेकिन मेरे एक प्रॉब्लम के कारण मैं वीडियो नहीं बना पाया। मेरा प्रॉब्लम ये था कि वीडियो शूट करते समय मेरे तरफ जैसे कि ये ब्लूटूथ हुआ, इससे मेरे आवाज़ का क्लियर नहीं जाता है, इसलिए हम माइक का यूज़ करना चाहते हैं। लेकिन ये माइक ऑर्डर कर दिए हैं, फ्लिपकार्ट से आने वाला है, लेकिन अभी तक नहीं आया है। आप लोग भी देख लीजिए, ये है मेरा माइक, अभी आने वाला है डिलीवर, कल या परसों हो जाएगा, लेकिन अभी नहीं आया है। आएगा तो उसके कल से वीडियो या परसों से हम वीडियो बनाएंगे। इसके लिए सॉरी, हम 2 दिन अभी वीडियो नहीं बना पाएंगे, इसके लिए सॉरी। लेकिन ये इसे ऐसा ही वीडियो बनाएंगे आप लोग को बताने के, कुछ नॉलेज देने के लिए, यूट्यूब के लिए। इसके लिए वीडियो को थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा। इससे पहले वाले वीडियो भी हम बनाए हुए थे, लेकिन उसमें थोड़ा आप लोग सपोर्ट नहीं किए थे, तो इस वीडियो को थोड़ा सपोर्ट करते तो, क्योंकि ये मेरा लास्ट यूट्यूब चैनल है, इस पर हम वीडियो बनाएंगे। अगर इसमें सक्सेस हुए तो हुए, नहीं तो हम अगले वीडियो नहीं बनाएंगे। इसलिए भाई थोड़ा आप लोग का सपोर्ट चाहिए, ये भाई का वीडियो आगे चले, और आप लोग का भी सपोर्ट चाहिए, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो बनाए हुए थे तो उसमें उतना हमको नहीं गया है। इसलिए थोड़ा आप इसमें सपोर्ट कीजिए और वीडियो को आगे। हम यूट्यूब पे 4 साल से वीडियो बना रहे हैं, लेकिन सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे हैं। ये मेरा लास्ट चैनल है, इसी पर हम यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो बनाएंगे। यूट्यूब को प्रोसेस में आगे बढ़ाने के लिए, अगर हम नहीं बढ़ पाए हैं, लेकिन आप लोग को खुद से हम बढ़ाएंगे वीडियो आगे, कैसे यूट्यूब पर ग्रोथ करना है, उसके लिए हम इस पर बताएंगे। यूट्यूब एक ऐसा दुनिया है जिसे हम सबसे अधिक पैसे कमा सकते हैं यूट्यूब से। इसलिए हम यूट्यूब पे कोशिश करते हैं, लेकिन नहीं हो पाते हैं। लेकिन इस बार लास्ट चांस है कोशिश करने के मेरा। अगर आप लोग भी ऐसा ही मेरी तरफ कोशिश कीजिए, मेरे वीडियो को देखिए, हम कैसे कोशिश बताने वाले हैं। इसी वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं यूट्यूब पर वीडियो कैसे बनाया जाए, कैसे अपलोड किया जाए, कैसे शेयर किया जाए, कितना व्यू कैसे लाया जाए, इसी की वीडियो हम बताने वाले हैं इसी चैनल पे। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, और जो पीछे वाला वीडियो हो उसको भी थोड़ा आगे ग्रोथ कीजिए। अभी तो वीडियो हम 2 या 3 दिन तो नहीं बना पाएंगे, क्योंकि हम माइक ऑर्डर किए हैं, लेकिन अभी आया नहीं है। उसका डिलीवर होने में 2 या 3 दिन लगेगा, इसलिए भाइयों वीडियो नहीं बनाने के कारण सॉरी। आगे का वीडियो आने में थोड़ा टाइम लगेगा, 2 दिन का, इसलिए आप लोग थोड़ा वेट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, इसकी वीडियो बनाएंगे तो आप लोगों का नोटिफिकेशन जाएगा। तो चलिए आज तक का इतना ही। धन्यवाद प्यारे मेरे दोस्तों, जय श्री राम।